कहाँ यहाँ पर आके पेन आने लगा? हाँ जी। अच्छा अच्छा। और पीछे बैक साइड से, बैक साइड में लगी कहाँ तक जा रहा है? बस ये तो नहीं है। हेलो जयराम जी, मैं बोल रहा हूँ पीछे हाल बड़ा सामने। हाँ नहीं बस हाल ठीक नहीं है, हाल बेकार है मेरे कमर। पीछे में थोड़ा सा भी टाइम लगेगा ये आने। ये पहले यहाँ पे था तुम्हारे पॉकेट के पास, और थोड़ा ऊपर आया, इधर से दिखा दे। बस क्या बात करेंगे।